So here we are live and keeping to my promise, 9 p.m. Expose with Kavita Kapoor Khalsa, and I have a very special guest. And my every guest is special, but this one is unique and different. And this is Hardi Luhar from Ahmedabad. She's a spiritual coach. She's a life coach and a spiritual healer. And she's an access power practitioner, a clinical hypnotherapist, crystal dealer, tarot card reader, Reiki master, and lots of stuff that she's done. She's running her own Miranshu Agate and Rung Foundation. We get to know what that is. And she just loves her work. So she got bored doing, you know, motivational speaking and training and, you know, as a journey of a trainer and all. So she headed in the direction of spiritual journey and rediscovering or maybe discovering herself again. So let's get to know a little more from Hardi. And what I know about Hardi is she's hard and she's tough. She's a fighter and she is amazing when it comes to her smile. And she is unstoppable when she actually decides that she wants to choose more for herself. And she's been choosing a lot of late, and which she started showing her in a very different light. So I'll talk less and I'll allow Hardi to talk a little more. Welcome, Hardi. Thank you. Hi, Kavita. Thank you. Thank you for coming on my beautiful introduction. No, I mean, you are such a beautiful person that I couldn't resist myself from inviting you on my show. I've been seeing you. I've been आपका ग्रोथ मैंने देखा है एंड मुझे बहुत बहुत आनंद होता है. कोई भी इंसान जो बदल रहा होता है ना और चूज कर रहा होता है, चेंज हो रहा होता है, एक्शन ले रहा होता है, मुझे बहुत बहुत मजा आता है उनको देख के. तो यू आर ट्रूली एन इंस्पिरेशन. तो मुझे ये जानना है कि आपने इतनी सारी चीजें करी है, एक्सेस में आपका मतलब आना कैसे हुआ, लाइक व्हाट गॉट यू इनटू एक्सेस. So life बहुत अच्छे से चल रही थी and it is beautiful and I was working like in the crystals, in the healing, in the reiki and hypnotherapy, बहुत कुछ. लेकिन कुछ ऐसे चीजें थी जो breakthrough नहीं हो रही थी, particularly in terms of relation, some frustration and so many things. So one fine day a friend, our both friend के भारती जी जो थी, so she invited me के तुम एक बार try ले लो. And I just want you to feel it. So I said okay. और मुझे थोड़ा interest था कि access bar है क्या, कैसे काम करना है. I just wanted to experience it also. So दोनों side से same demand थी and I experienced it. जो मैंने first time experience किया, it was a only one session. It was a drastic change. Wow. I found it wow. और बहुत सारे मैं actions ले पाई अपनी life को change करने के लिए, बहुत सारे decision ले पाई. कई जगह पे मैं नहीं बोल पा रही थी हाँ ना, तो वो सारी चीजें मुझे थोड़ा बहुत समझ में आने लगी. तो इट वॉज अ ग्रेट चेंज एंड मैंने इंस्टेंटली इन दैट वीक मैंने सिलेक्ट कर लिया कि मुझे एक्सेस बार अब सीखना है. इट वॉज जस्ट अ सेशन, सो आई वॉज लाइक मुझे अब सीखना है एंड आई चूज इट. सो इट वॉज एंट्री इन द एक्सेस बार. तो नहीं, वो चूज करने से, सो आप ये कहना चाहते हो कि लाइफ खराब होने की जरूरत नहीं है बार्स में आने के लिए. आपने कहा लाइफ चल रही थी, पर फिर बहुत लोग ये सोच के हीलिंग में नहीं आते, कहते हमारी जिंदगी तो सही से चल रही है, हमें क्या जरूरत है. तो आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे कि वो खराब हो तभी आए, या खराब नहीं है तो भी आ सकते हैं. 100% लाइफ खराब करने की जरूरत नहीं है एक्सेस बार को अपनी लाइफ पे लाने के लिए. इट इज लाइक एक्सेस बार इज अ मिरेकल एंड अच्छी लाइफ चलने के बावजूद मिरेकल हो सकते हैं. एंड हो सकता है आपको कहीं पे भी क्लिक कर जाए कि अच्छा ये नहीं क्लिक कर रहा है और एक्सेस बार क्लिक कर गया. तो इट वाज एवरीथिंग फाइन, बट स्टिल एक्सेस बार ने रिलेशनशिप में और लाइफ के डिसीजन में, कम्युनिकेशन में एक बहुत ड्रास्टिक चेंज लाने के लिए पहला स्टेप हुआ था. तो लेकिन बदलाव के तौर पे अगर देखा जाए कि आपको प्रोमिनेंटली क्या लगता है, आपके एक्सपीरियंस, आपका क्या बदलाव क्या आया. ठीक है, कुछ एक डिसीजन ले लिया उसके लिए तो सेशन ही काफी है, सीखने की क्या जरूरत है. क्योंकि अब मैं जानती हूँ कि आप फैसिलिटेटर की तरफ भी जा रहे हैं, उस तरफ आप बढ़ना चाहते हैं फैसिलिटेटर. तो क्या है जो अंदर से एक आवाज आ रही है कि हाँ ये और करना है. और मुझे क्योंकि याद है 2-3 साल पहले शायद मैं आपसे बात कर रही थी और आपको इनकरेज करने की कोशिश कर रही थी, कर लो चूज फाउंडेशन एंड यू. ऐसा नहीं है, आपको करना था लेकिन वो मन नहीं बन रहा था कि कैसे करें, क्योंकि कहीं ना कहीं पैसा जो है वो अटक रहा था,
इसमें आने के लिए. सो क्या बदलाव ऐसा आया कि आपने कहा नहीं अब तो चूज कर ही लेते हैं? उसमें लाइफ ने धक्का दिया था बेसिकली, बट यस एक्सेस बार. सबसे पहले मैं उसको बेस से अगर स्टार्ट करूं तो जब मैंने एक्सेस बार सेशन खुद के लिए लिया, इट वाज वंडरफुल, इट वाज ब्यूटीफुल. मैंने सीखा, मुझे थोड़ा और ट्रस्ट बढ़ा, लेकिन मुझे लोगों के लिए कम्प्लीटली ट्रस्ट नहीं आ रहा था. मुझे ऐसा लगता था कि अच्छा मेरे साथ हो रहा है, लेकिन हो सकता है मैं लोगों को सेशन दूं कि मैं फीस चार्ज नहीं कर पाऊंगी, मैं कितना पैसा कैसे कवर करूंगी. तो देट वॉज नॉट फियर और डाउट ऑन द एक्सेस बार, इट वॉज फियर एंड डाउट ऑन माई सेल्फ एंड लोगों के ऊपर कि वो मुझे पैसा देंगे या नहीं देंगे. तो देन आफ्टर स्लोली स्लोली जो आप बोल रहे थे कि 2019 में ओके फाउंडेशन मेरे लिए मैं तब भी सिलेक्ट कर सकती थी, इतने साल लगा दिए मैंने. तो दैट वाज द थिंग. बट यस उसके बाद धीरे धीरे वो कुछ धक्के ऐसे लगते हैं मुझे लाइफ में जब मैं ये चीजें सिलेक्ट कर लेती हूँ. लेकिन जब मैंने फाउंडेशन अभी किया, नाउ आई फील लाइक के ओके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस है. लाइफ में फाइनेंस को लेकर चेंजेस है, लुक को लेकर चेंजेस है. जो लोग मुझे देख रहे हैं आई नो, और जो पहले से जानते हैं लुक देखने में ही चेंज हो गई कि अब वो लुक नजर ही नहीं हट रही है, यू नो. मैंने मुझे खुद को लगता है मैंने कभी अपने आप को इतनी बार आईने में देखकर नहीं बोला कि अच्छा तुम अच्छी दिख रही हो. सो दैट इज अ मैजिक ऑफ फाउंडेशन. मैजिक ऑफ फाउंडेशन फेसलिफ्ट, बाहर जाते तो सलन और चीजें, आपने एक साथ बहुत सारी चीजें चूज कर ली. सो यस मतलब बदलाव तो आता है लोग, लेकिन पैसे में अटक जाते हैं, बोलते कि नहीं ये नहीं है तो वो कैसे करेंगे. Yes. और फाउंडेशन के बाद सबसे बेहतरीन बात ये हुई, मतलब आज से पहले, फाउंडेशन से पहले मुझे शायद मैं कैसे कहूँ, मैंने कभी भी वन पीस नहीं पहना था, कभी स्लीवलेस पहनकर बाहर नहीं गई थी. एंड फाउंडेशन हैज गिवन मी दैट करेज ऑन माई सेल्फ, दैट सेल्फ कॉन्फिडेंस के ओके आई कैन वेयर इट. मैंने कभी कॉम्प्लीमेंट्स, बिकॉज मुझे पता है कि आपको किसी ने आपके काम करने वाले जगह पे ही आपको बोला आप साड़ी पहन के गए एंड पीपल से दैट आप बहुत अच्छे लग रहे हो. या सो आई हैव स्टार्टेड रिसीविंग इट, जो मेरा रिसीविंग कम्प्लीटली क्लोज था, फाइनेंस को लेकर भी, ब्यूटी को लेकर भी, कॉम्प्लीमेंट्स को लेकर की. तो ये सारी चीजें फाउंडेशन, एक्सेस बार, फेसलिफ्ट, वो सारी पूरी जर्नी ने ओपन अप कर दिया है. ये भी लोगों को बताना चाहती हूँ, शी इज अ वेरी ब्लेस्ड चाइल्ड बिकॉज इनके दोनों जो पेरेंट्स हैं वो बोथ आर ब्लाइंड, यू नो. तो कुछ एक उसके बारे में अपना एक जर्नी अगर शेयर कर सकते हैं, अगर ये व्यूज के लिए थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूशन हो सके, कि हम जिनके पेरेंट्स हैं जो देख सकते हैं, हम उनको दिखाने के लिए इतना उत्सुक रहते हैं कि ये किया वो किया, यू नो. एंड यू गॉट लवली पेरेंट्स who cannot see, but हाँ मन की आंखें भी होती हैं, तो आपकी जर्नी, एंड यू कैन सी बट यू नो दे कांट सी यू, दे कैन जस्ट फील यू. तो हाउ हैव यू कोप्ड विद दैट ऑल थ्रू योर लाइफ, यू नो, एंड यू बीइंग द ओनली चाइल्ड सो फार, एंड यू हैड अ यंगर ब्रदर हु डाइड इन अ यंग एज. यंग एज, या. So you've seen a lot of struggle. So did that has a, you know, that your relationship with them and stuff and all, and क्या वो भी बदलाव आया है उसमें? धीरे धीरे करके यस बदलाव आया है. कहीं ना कहीं उसको मैं अपने डिसीजंस भी कह सकती हूँ, मैंने चूज किया ऐसा भी कह सकती हूँ. एंड मैं उसको ऐसे भी कह सकती हूँ कि दे हैव बीन सो मच फ्री एंड अलाउइंग पीपल, अलाउइंग पर्सन इन माय लाइफ, कि उन्होंने मुझे सारी फ्रीडम देकर रखी है. वो देख नहीं सकते, बट आई कैन से दे आर कम्प्लीटली कंट्रीब्यूटिंग इन माई लाइफ. एंड इवन टिल टुडे के मेरे पापा सुबह उठ के चाय बना के इज लाइक बेटा चाय रेडी है. इज दैट टाइप ऑफ पर्सन. तो कभी आपको महसूस नहीं हुआ कि यू नो वो डिसेबिलिटी कभी आपके यू नो अगेंस्ट जा रही है, लेकिन आपने उसको हमेशा अपनाया है एंड अपना बनाया है एंड यू लिव्ड योर लाइफ विद योर हेड हाई, राइट? Yes, absolutely. And they have given me freedom. When मैं दूसरे लोगों को देखती हूँ, दूसरी लड़कियों को देखती हूँ, तो I feel like उनके parents शायद उनको रोकते होंगे, टोकते होंगे, यहाँ जाओ, ये course करो, ना करो. And I'm like कि मुझे ये करना है, and they are like okay, क्या fees है, देख लो. So it is like that. कितना liberating हो सकता है ये चीज, wonderful. तो मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ, कोई आपका favorite tool ऐसा जो you know लोगों से share करना चाहें, ऐसा कोई tool है?
अभी मैं सबसे ज्यादा एंजॉय करती हूँ बॉडी आस्किंग को, मेरी बॉडी को पूछती हूँ कि विल दिस मेक मनी फॉर मी, एंड आई एंजॉय दिस टूल. उसके अलावा मैं लाइट एंड हैवी में जाती हूँ. एक्सेस बार में मुझे फेसलिफ्ट काफी अच्छा लगता है, वो चेंजेस बहुत सारे लेकर आता है, इवन इन द लुक ऑल्सो. सो मैं क्लाइंट्स को भी बहुत देती हूँ, तो इट इज लाइक दैट. बट यस, मैं बॉडी को आजकल सब कुछ पूछ के कर रही हूँ, तो ये लेंसेज उसकी मेहरबानी है. दिख भी नहीं रहे थे, बताने की क्या जरूरत थी, आंखें सुंदर लग रही हैं, क्यों बताया? नहीं होती है, दैट्स सो वंडरफुल. और इनके पास बहुत सारी ज्वेलरी है, सो आज मैंने उनका ज्वेलरी भी पहना है. शी इज फैंटास्टिक, क्रिस्टल डीलिंग करती हैं, बहुत बहुत खूबसूरत. इनका छोटा सा एक ऑफिस है, वहां पे बहुत सारी चीजें पड़ी हैं, सो आप जाके उसको भी देख सकते हैं. तो मुझे बताइए, आप 5 साल बाद अपने आप को कहाँ देखती हैं? 5 साल बाद मैं 5 साल बाद अपने आप को एक अलग से लेवल पे, वर्ड्स में कैसे एक्सप्लेन करें, बट यस, मैं अपने आप को एक ऐसे लेवल पे देखना चाहती हूँ जहाँ पे मैं कंप्लीटली सेल्फ कॉन्फिडेंट, सेल्फ के साथ कनेक्ट हूँ, और फाइनेंशियली अपने आप को एक अलग लेवल पे, अपने डिसाइडेड लेवल पे देख रही हूँ. अभी रेंट की ऑफिस है, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि मेरी अपनी खुद की ऑफिस हो, जिस ऑफिस में अलग अलग कैबिनेट्स एंड मेरी ऑफिस के बाहर हमने लिखा है स्पिरिचुअल हब, एंड आई सी के इट शुड बी अ हब जहाँ पे सब कुछ अवेलेबल हो, हर एक तरह की फैसिलिटी, और बहुत सारे लोग उसमें इन्वॉल्व हो जो अपना अपना काम करे, ना खींचा तानी, बट इट इज लाइक अ ब्यूटिफुल प्लेस जहाँ पे स्पिरिचुअली हीलिंग के अलग अलग टूल्स एंड चीजें एंड सॉल्यूशंस मिल पाए. मतलब जहां पे ग्रोइंग टुगेदर की एक एनर्जी हो, ना कि तुम मुझसे आगे कैसे निकल गए और लाइक खींचातानी नहीं हो. जो जिस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकता है वो इस तरह से कंट्रीब्यूट करके अपने आप को ग्रो करे, उस हब को ग्रो करे और सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करे. लवली, दैट्स अ वंडरफुल थॉट. तो जाने से पहले कुछ एक एक्सपीरियंस आपका, ऐसा किसी क्लाइंट के साथ या कुछ ऐसा एक्सपीरियंस जो आप शायद लोगों को कंट्रीब्यूट और करे, आपने किसी पे काम किया हो या खुद ही का और एक इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस अगर कोई हो तो. नहीं है तो फ्यू वर्ड्स बिफोर यू गो कि आप लोगों से क्या कहना चाहते हो. ओके, सो एक्सपीरियंस, मुझे एक्सेस बार पे क्लाइंट से पैसा मांगने में कॉन्फिडेंस कब आया? सो अब दैट आया इज, मुझे कब कॉन्फिडेंस आया कि ओके दिस इज वर्किंग एंड आई शुड आस्क फॉर मनी? जी. तो एक तो ये हुआ था कि मैं बस देने के लिए, एक लड़की थी उसको एक्सेस बार दे रही थी, शी वॉज इन द डिप्रेशन. वो चीजें एक्सेस बार देते देते बदली, उसका बिजनेस स्टार्टअप हो गया, उसके रिलेशनशिप सेटल हो गए, उसके कुछ डाइवोर्स वगैरह की प्रोसेस चलती थी. तो अभी थोड़े दिन पहले वो मुझे मिलने आई, तो इट वाज लाइक के अच्छा, वो अपने सेशंस किए थे ना, उसके बाद ये सब सेटल हो गया और मैं नए रिलेशनशिप में, नए मैरिज लाइफ में एंटर कर रही हूँ. सो इट वाज अ वाह, बिग, या डाइवोर्स को क्लियर करके शी इज मूविंग ऑन कंप्लीटली इन हर न्यू स्पेस. सो ये जो एक्सपीरियंसेस लोगों से मिलते हैं तो हमें लगता है कि हमने बहुत छोटा शायद दिया था, लेकिन उनके लाइफ में बहुत बड़ा मैजिक हो गया, बहुत बड़े क्रिएशंस हो गए. तो दैट गिव्स अस अ कॉन्फिडेंस कि हाँ, ये बहुत ही कंट्रीब्यूटिंग चीज है, बहुत ही कंट्रीब्यूटिंग सेशंस ये. पैसे चार्ज करते रहेंगे तो पैसे चार्ज करने के बाद जो मिरेकल होता है वो और 10 गुना ज्यादा बढ़ जाता है. बट एब्सोल्युट, की रिसीविंग काफी हद तक बंद होती है, तो शायद उनको एक सेशन में वो चीज ना मिले. और हर इंसान जो है अपने तरीके से देखता है कि ये वो नहीं मिला, क्योंकि बार्स का बस एक लोगों को ये बताना जरूरी है कि आप अगर रिजल्ट के ऊपर फोकस कर रहे हैं तो शायद ना मिले, लेकिन जो मिलेगा वो आपकी सोच से ज्यादा होगा. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. तो कुछ सभी लोग जो देख रहे हैं उनको सिर्फ और सिर्फ ये कहना चाहूंगी, एक्सपीरियंस इट. एक्सेस बार ऐसी चीज नहीं है, मैजिक ऐसा है कि जिसको वर्ड्स में बताया नहीं जा सकता. आपके साथ आपकी लाइफ में क्या मैजिक हो सकता है, यू इवन डोंट नो. सो जस्ट एक्सपीरियंस इट, कम टू अस, एक्सपीरियंस द बार्स, एंड उसके बाद तो जर्नी रुकने वाली नहीं है. आई कांट. आप सीख सकते हैं, आप लोग बहुत प्रैक्टिशनर्स हैं, आप जहां पर भी हैं वहां पर ही आपको कोई ना कोई प्रैक्टिस करता हुआ या सिखाता हुआ मिल जाएगा. तो जाएं और पहला सेशन अपना बुक कराएं और अपने दुख, दर्द, डिप्रेशन
मनी सिचुएशन को भी आप बदल सकते हैं, बहुत प्रेम से बदल सकते हैं, बहुत स्ट्रगल करने की जरूरत नहीं है। हाँ, स्ट्रगल सिर्फ खुद से है, क्योंकि कुछ विचार जो हमारे हमको जो बांधे बैठे हैं उसको हमें छोड़ना पड़ेगा। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। So that was so wonderful, and Hardy, you are such a gift and a contribution to the world, because aapki journey dekhke ek insaan aise hi inspire ho jaye, aur aise hi aap smile karte rahiye, aapki eyes bahut magnetic hain, bahut bahut khoobsurat hain, and I mean your parents cannot see because they are blind, but you know you've got beautiful eyes, so God really bless you. And thank you for coming on this show and sharing your journey with Axis. Thank you so much. And people, book in your session because she's a very, very strong healer. So you never know, aap jo mang rahe shayad aapko mil jaye. Thank you so much. Thank you. Bye-bye.